आज का विषय है गिलास टूटने के क्या क्या कारण हो सकते हैं और साथ में ये भी बात करेंगे कि इसका निराकरण क्या है। हेलो फ्रेंड, जैसा कि आप जानते ही हैं कि मेरा नाम ओम प्रकाश सिंह है और मैं विगत 30 वर्षों से औद्योगिक क्षेत्र में स्टीम बॉयलर प्रभाग में बॉयलर अटेंडेंट पद पर अपनी सेवाएं देते आ रहा हूं और साथ में मैं अपना 30 वर्षों का अनुभव आपके साथ शेयर करते आ रहा हूं ताकि बॉयलर सेक्शन में कार्य करने वाले हमारे दोस्तों एवं जो हमारे नए बच्चे हैं जो फायरमैन एवं हेल्पर के पद पर कार्यरत हैं वे एक सफल बॉयलर अटेंडेंट बने एवं अपनी सेवा अपने देश के औद्योगिक क्षेत्र में ईमानदारी एवं पूर्ण कर्तव्यनिष्ठता के साथ दे सके। तो आइए अब हम अपने विषय पर आते हैं। आप सब जानते ही हैं कि गिलास के टूटने पर एक तो उस उद्योग का कुछ अर्थ नुकसान होता है एवं दूसरा आपको भी काफी तकलीफ का सामना करना पड़ता है। इसलिए इन विषयों पर गंभीरता से विचार करने की जरूरत है। जैसा कि आपको ज्ञात होना चाहिए कि गिलास कई कारणों से बार बार टूटता है। हम कुछ प्रमुख कारणों पर आपसे चर्चा करेंगे। प्रथम और सबसे महत्वपूर्ण कारण यह है कि आप अपने स्टीम कॉक एवं वाटर कॉक का अलाइनमेंट ठीक ढंग से नहीं किया है। या तो कुछ आगे पीछे है या कुछ ऊपर नीचे है या कुछ दाएं बाएं है। अगर आपके समझ में नहीं आ रहा है कि अलाइनमेंट कैसे करें तो आप अपने फैक्ट्री में कार्यरत मैकेनिकल विभाग के मैकेनिकल इंजीनियर या मैकेनिकल फिटर से दिखवा सकते हैं, क्योंकि उन लोगों के पास इसका अच्छा अनुभव होता है। क्योंकि इन लोगों के सामने रोजाना अलाइनमेंट के कई कार्य आ जाते हैं। आप भी कोशिश कर सकते हैं और सफलतापूर्वक अलाइनमेंट कर सकते हैं, किंतु यह बंद बॉयलर में ही संभव है। चालू बॉयलर में गिलास फिट कर सकते हैं, कॉक क्लीन कर सकते हैं, किंतु अलाइनमेंट नहीं कर सकते। स्टीम कॉक सेट या वाटर कॉक सेट में लगे फ्लांज को खोलना पड़ेगा। हालांकि फ्लांज के पीछे भी एक मैनुअल वाल्व लगा होता है, फिर भी आप अलाइनमेंट नहीं कर सकते क्योंकि आपका बॉयलर रनिंग पोजीशन में होता है और आपको कई सारे कार्य देखने पड़ते हैं। दूसरा जो मुख्य कारण है वह यह है कि आपका गिलास लीकेज कर रहा है और आप इस पर ध्यान नहीं देते हैं। यह लीकेज चाहे ग्लेनर से हो या किसी भी कॉक से हो या ड्रेन कॉक लीकेज कर रहा हो, अतः आप लीकेज को शीघ्र बंद करने का प्रयास करेंगे। तीसरा जो मुख्य कारण है वह यह है कि आपके बॉयलर के अंदर का पानी खराब चल रहा है। आप पानी के गुणवत्ता पर ध्यान देंगे क्योंकि गैसेज गंदगी भी गिलास को खा जाता है, गिलास कमजोर होकर टूट जाता है। पानी के टीडीएस को मेंटेन करें एवं गैसेज गंदगी किसी केमिस्ट की सहायता से बंद करें। फिर हम अगले विषय पर आगे बात करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।